दोस्तों ये मोरफो नहीं काम कर रहा है, इसको हम ओपन कर लेते हैं और आपको बताते हैं क्या खराबी है इसमें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मोरफो डिवाइस है। इसको खोलने के लिए आपको सबसे पहले देखिए पेचकस आपको ले लेना है और इसको दबा डालना है। तो चलिए ओपन करेंगे। पहले यहाँ पर स्टिकर लगा हुआ है, इसको हम हटा देते हैं। अब देखिए इसमें थोड़ा सा झटका देना पड़ेगा पेचकस से। इसमें थोड़ा सा जोर का झटका देना पड़ेगा, आपको जोर से दबाना पड़ेगा, ये ओपन हो जाएगा अपना। तो देखिए ये ओपन हो चुका है। दोस्तों अगर आप सीरियल नंबर भूल जाते हैं तो यहाँ पर भी आपको सीरियल नंबर आपको मिल जाता है। जैसे कोई मोरफो में अगर सीरियल नंबर मिट जाता है मोरफो में, तो आप इसी तरह ढक्कन खोलेंगे तो आपको सीरियल नंबर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो अंदर आपको रहेगा, जिससे आप आरडी सर्विस बाय कर पाएंगे। इस तरह देखिए ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर हम दूसरे तार को यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेंगे। बड़ी आसानी से दूसरा वायर यहाँ पर खप जाएगा। चलिए हम इस वायर को हम निकाल देते हैं, क्योंकि वायर का फॉल्ट के चलते सही से मेरा मोरफो काम नहीं करता था। लाइट जलते रहता था, कभी कभी सही से वर्क नहीं करता था। लेकिन जब हमने इसका वायर चेंज कर दिया तो ये ठीक से काम करने लगा था। देखिए इस तरह से आप वायर को चेंज कर पाएंगे। तो दोस्तों आप जैसा इसको ओपन किए थे उसी तरह से इसको फिर से फिट कर देना है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, और आप चाहते हैं कि आपको ऐसे वीडियो मिलते रहेगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि अपडेट मिलते रहेगा। नए नए बेल आइकन दबा कर रखेंगे और नए वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू। अगले वीडियो मिलेंगे।